प्रिय छात्रों, मैं सुनील सर अपने YouTube चैनल के माध्यम से आप सभी छात्रों का अपने चैनल सुनील इंग्लिश क्लासेस एंड ब्लॉग्स में स्वागत करता हूं। मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को इंग्लिश सिखाने का एक छोटा सा प्रयास करने जा रहा हूं, जिसमें आप सभी का सहयोग चाहिए। आशा करता हूं आप सभी हमारे इस प्रयास में सहयोग देंगे। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहा हो वह चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो अपलोड का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और आप वीडियो को देख पाएँ। अगर इस चैनल में आपको कुछ भी समझ में ना आए या कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करें, हम आपके कमेंट का उत्तर अवश्य देंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे अपने मित्रों के साथ शेयर करें और उन्हें भी इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कहें तथा बेल आइकन को प्रेस करने के लिए बोलें। जैसा आप सभी लोग जानते हैं कि आज के समय में अंग्रेजी सीखना कितना ज़रूरी है। बिना अंग्रेजी के कहीं भी जाना बड़ा मुश्किल होता है, कोई काम करना मुश्किल होता है। आप कहीं पर जाएं, विदेश जाएं, अपने ही देश में कहीं दूसरे राज्य में जाएं जहां पर हिंदी भाषा का प्रयोग ना होता हो और आपको अंग्रेजी की ज़रूरत पड़े, तो उस समय आप अपने आप को बहुत ही असहज महसूस करते हैं कि आपको अंग्रेजी नहीं आ रही है, तो आप किस प्रकार से बात कर पाएंगे, अपना काम कर पाएंगे। इसलिए अंग्रेजी सीखना बहुत ही ज़रूरी है और हम अपने इस चैनल में यह प्रयास करते रहेंगे कि हम आपको आसान से आसान तरीके से अंग्रेजी सिखा पाएँ। बस ज़रूरत है आप लोगों को कठिन मेहनत करने की और हमारे साथ जुड़े रहने की। जैसा हम आपको बताते जाएं, आप सीखते जाइए। एक दिन ऐसा आएगा जब आप बहुत ही आसान तरीके से अंग्रेजी बोलना, लिखना तथा पढ़ना और समझना सीख जाएंगे। सिर्फ आज ज़रूरत है दृढ़ संकल्प लेने की, निरंतर अभ्यास की और लगन की। अगर आप अंग्रेजी सीखते हुए ऐसा कर पाएँ तो आप एक दिन यह भाषा ज़रूर सीख जाएंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अंग्रेजी भाषा को सीखने के लिए हमें सबसे पहले अंग्रेजी व्याकरण आनी चाहिए। व्याकरण मतलब ग्रामर। अगर हम अंग्रेजी की ग्रामर जानते हैं तो हमारी अंग्रेजी की पकड़ बहुत ही अच्छी होगी, स्ट्रॉन्ग होगी और हम कुछ भी सही से बोल पाएंगे, लिख पाएंगे और पढ़ तथा समझ पाएंगे। तो सबसे पहला प्रश्न छात्रों यही आता है कि ग्रामर किसे कहते हैं, ग्रामर क्या होता है, ये ग्रामर है क्या चीज़। ठीक है, तो मैं आपको आसान भाषा में बताता हूँ। देखिए, किसी भी भाषा को सही से बोलने, पढ़ने तथा लिखने के लिए या समझने के लिए हमें जिसकी ज़रूरत पड़ती है उसे हम बोलते हैं व्याकरण, यानी कि ग्रामर। ठीक है, इसलिए जैसा कि हमने यहाँ पे आपको लिख के रखा हुआ है कि ग्रामर किसे कहते हैं, तो लिखा हुआ है कि ग्रामर यानी व्याकरण वह साधन है जिसके द्वारा हम किसी भाषा को लिखना, पढ़ना तथा बोलना सीखते हैं। तो व्याकरण वह साधन है, आप समझ रहे हैं, व्याकरण वह साधन है जिसके द्वारा हम किसी भी भाषा को सही से लिखना, पढ़ना तथा बोलना सीखते हैं, वो व्याकरण कहलाती है। हम किसी भी भाषा को सीखें, वो चाहे हिंदी हो, अंग्रेजी हो, उर्दू हो, कोई भी भाषा हो, उस पर सही पकड़ करने के लिए हमें व्याकरण को सीखना पड़ेगा। और व्याकरण सीखने के लिए सबसे पहले हमें उस भाषा के अक्षरों को सीखना पड़ेगा। ठीक है, तो जब हम अक्षरों को सीखेंगे तो फिर हम आगे सही से व्याकरण सीख पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं
कि जैसे यहाँ पे लिखा गया है कि हम किसी भी भाषा को सीखने के लिए, जैसे कि हिंदी भाषा को सीखने के लिए हमें सबसे पहले उसके अक्षरों को सीखना पड़ेगा। जैसे हिंदी भाषा के अक्षर हो गए आ, बड़ा आ, छोटी ई, ये स्वर होते हैं, क ख ग ये व्यंजन होते हैं। तो हमें जिस प्रकार से हिंदी भाषा के अक्षरों को सीखना पड़ता है अच्छे से उस पर पकड़ बनाने के लिए, हिंदी भाषा को सही से सीखने के लिए, ठीक है, उसी प्रकार से अंग्रेजी भाषा को सीखने के लिए, यानी कि यदि हम अंग्रेजी भाषा सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले उसके अक्षरों को हमें सही से सीखना होगा। जैसे कि ABCDEFGH जेड तक जो होते हैं ये सब हमारे अंग्रेजी भाषा के अक्षर होते हैं, ठीक है। तो अंग्रेजी भाषा में सबसे पहले जब हम अक्षर सीखते हैं तो अक्षरों में सबसे पहला चैप्टर आता है अल्फ़ाबेट का। अल्फ़ाबेट का मतलब होता है वर्णमाला। अल्फ़ाबेट का मतलब होता है वर्णमाला। वर्णमाला का मतलब होता है कि वर्णों की माला। वर्णों की माला मतलब हो गया, वर्ण मीन्स अक्षर। वर्ण का मतलब क्या होता है भाई, वर्ण वर्ण, इसको ऐसे कर सकते हैं वर्ण वर्ण और ये माला, ठीक है। वर्ण का मतलब हो गया अक्षर और माला मतलब माला होती है, यानी कि जैसे आप मूंगे की माला बनाते हैं तो उसमें क्या है, मूंगे डालते हैं, बहुत सारे मूंगे डालते हैं तो ये माला बन जाती है। उसी प्रकार से ये मान लीजिए सारे के सारे आपके क्या हैं, ये सारे के सारे हो गए आपके अक्षर। तो अक्षरों के समूह को हम क्या बोलेंगे, वर्णमाला बोलते हैं, ठीक है। लेकिन आप ये समझ लीजिए अल्फ़ाबेट को सीखने से पहले हमें यह जानना है कि यह जो हमने अभी बात की है ABCDEFGHIJKLMN से लेकर के जेड तक जो अक्षर होते हैं, अक्षर क्या होते हैं, अक्षर किसे कहते हैं, तो अक्षर को अंग्रेजी में बोलते हैं लेटर्स। तो लेटर क्या होता है भाई, लेटर वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसे तोड़ा ना जा सके वह लेटर कहलाता है, ठीक है। जिसे तोड़ा ना जा सके, क्या बात हुई है, जिसे तोड़ा ना जा सके, वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसे तोड़ा ना जा सके वह लेटर कहलाती है, यानी कि अक्षर कहलाते हैं। जैसे आप देखिए यहाँ पे हमने लिखा है ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ। तो ये सारे के सारे हमारे अंग्रेजी के अक्षर हो गए, ठीक है। तो अब आप इनको देखिए, क्या आप ए को क्या आप ब्रेक कर सकते हैं, ए को अगर आप ब्रेक करेंगे तो क्या निकल के आएगा भाई, ए, या बी को ब्रेक करेंगे तो क्या निकलेगा, सी को ब्रेक करेंगे तो क्या निकलेगा, DEF, इन सबको अगर हम ब्रेक करेंगे तो क्या कुछ निकलेगा, कुछ नहीं निकलेगा भाई, क्योंकि यह सबसे छोटी ध्वनि है और इन्हें तोड़ा नहीं जा सकता है। तो ए से लेकर के यहाँ, ए से लेकर के और जेड तक जितने भी हमारे ये अल्फ़ाबेट्स हैं इनको हम तोड़ नहीं सकते हैं, इसलिए यह लेटर कहलाते हैं, ठीक है। तो इनको हम बोलते हैं लेटर्स। लेटर्स की परिभाषा होती है वह छोटी सी छोटी ध्वनि जिसे तोड़ा ना जा सके वह लेटर कहलाता है, ठीक है। अब हम इसके आगे सीखेंगे अल्फ़ाबेट यानी कि वर्णमाला, और वर्णमाला क्या होती है वो हम जानेंगे। देखिए सबसे पहले आप समझ लीजिए जो वर्णमाला है, वर्णमाला, इसको दो भागों में समझ लीजिए, एक हो गया आपका वर्ण और दूसरी हो गई माला, ठीक है। ये आप समझ लीजिए, एक हो गया वर्ण हो गया, एक हो गया माला, ठीक। तो वर्ण का मतलब मैंने क्या बताया भाई, वर्ण का मतलब होता है अक्षर, वर्ण का मतलब हो गया अक्षर हो गया, और माला का मतलब हो गया समूह, ठीक है। वर्ण का मतलब हो गया अक्षर और माला का मतलब हो गया समूह, ठीक है। तो जहाँ पर अक्षरों का समूह होता है, जहाँ पर अक्षरों का समूह होता है उसे ही हम वर्णमाला कहते हैं, यानी अंग्रेजी में बोलेंगे तो अल्फ़ाबेट कहते हैं, अंग्रेजी में बोलेंगे तो अल्फ़ाबेट कहते हैं, यानी वर्णों का समूह होता है, अक्षरों का समूह होता है। इसलिए इसकी परिभाषा क्या बनेगी, अक्षरों के समूह को वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। अंग्रेजी के जो हमारी वर्णमाला होती है उसमें कुल 26 अक्षर होते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में हमारे कुल 26 अक्षर होते हैं, ठीक है। कितने अक्षर होते हैं, 26 अक्षर होते हैं, ठीक है। अंग्रेजी की जो वर्णमाला यानी अल्फ़ाबेट की डेफिनेशन है वो होगी,
A group of letters is called alphabet. A group of letters is called alphabet. यानी अल्फ़ाबेट वह होते हैं जहाँ पर लेटर्स का ग्रुप होता है. ओके, जैसे ABCD से लेकर के XYZ तक ये हमारे कुल 26 अक्षर होते हैं और इन 26 अक्षर को अल्फ़ाबेट बोलते हैं. अल्फ़ाबेट को दो भागों में बांटा गया है, यानी कि अल्फ़ाबेट हमारे दो ग्रुप में डिवाइड होते हैं. दे आर द अल्फ़ाबेट आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. द अल्फ़ाबेट आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. दो भागों में बांटा गया. नंबर 1 है वॉवेल. वॉवेल को बोलते हैं स्वर. ठीक है, वॉवेल का स्वर बोलते हैं. और नंबर 2 होता है कॉन्सोनेंट. कॉन्सोनेंट को व्यंजन बोलते हैं. तो जो वॉवेल होते हैं वो होते हैं आपके 5, यानी कि 5 वॉवेल्स होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं, यानी 21 कॉन्सोनेंट होते हैं. सबसे पहले वॉवेल. देखिए वॉवेल क्या होता है, वही स्वर, हिंदी में स्वर बोलते हैं. वे अक्षर जो बिना किसी दूसरे अक्षर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें वॉवेल कहते हैं. ठीक है, वॉवेल मतलब स्वर कहते हैं. यानी वे अक्षर जो बिना किसी दूसरे अक्षर की सहायता से बोले जाते हैं, वे अक्षर जो बिना किसी दूसरे अक्षर की सहायता से बोले जाते हैं उनको बोलते हैं वॉवेल. वे अक्षर जो बिना किसी दूसरे अक्षर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें बोलते हैं वॉवेल. और यह 5 होते हैं. 5 कौन कौन से 5 हो गए भाई? 5 हो गए कौन? A E I O U. ये हमारे होते हैं वॉवेल. AEIOU. ओके. तो वॉवेल के बाद में आइए जानते हैं कॉन्सोनेंट को. देखिए कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट मीन्स होता है व्यंजन. कॉन्सोनेंट मीन्स व्यंजन होता है. ठीक है, अंग्रेजी भाषा में 21 व्यंजन होते हैं. अंग्रेजी भाषा में 21 व्यंजन होते हैं, यानी कि 5 वॉवेल्स को अगर आप निकाल दें, 5 वॉवेल्स को अगर आप निकाल दें तो 21 कॉन्सोनेंट्स बचते हैं. ठीक है, तो वॉवेल्स 5 कौन कौन से आपको बताई गई है भाई? वॉवेल्स आपको बताई गई है AEIOU. ये 5 आपको वॉवेल्स बताई गई हैं. ठीक है, चलिए जानते हैं कॉन्सोनेंट किसे कहते हैं. तो देखिए आपको लिखा गया है कॉन्सोनेंट. कॉन्सोनेंट मीन्स होता है व्यंजन. वे अक्षर जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन कहते हैं. वे अक्षर जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें हम व्यंजन कहते हैं. और यह 21 होते हैं. अंग्रेजी भाषा में 21 होते हैं. कौन कौन से होते हैं? BCDEGHKLMNPQRSTVWXYZ. यानी यह हमारे होते हैं व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट. जिसे बताया गया कि B है, C है, D है, F है, G है, H है, J है, ये सभी के सभी हमारे कॉन्सोनेंट कहलाते हैं और यह व्यंजन का कार्य करते हैं. ठीक है, इसके बाद में हम बात करते हैं सेमी वॉवेल की. तो सेमी वॉवेल क्या होता है, शायद आप लोगों को पता हो या ना भी पता हो. अगर पता है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं पता है तो जान लीजिए. सेमी वॉवेल का अर्थ होता है अर्धस्वर, यानी कि जैसा नाम से पता चल रहा है सेमी, अर्धस्वर, यानी यह आधा स्वर है और आधा व्यंजन होता है. यानी जो हमारा अक्षर है सेमी वॉवेल का वो वाई होता है और वाई जो है आधा स्वर होता है और आधा व्यंजन होता है. अर्थात यह व्यंजन का भी काम करता है और स्वर का भी काम करता है. चलिए देखते हैं सेमी वॉवेल. सेमी वॉवेल अर्धस्वर होता है. वाई को सेमी वॉवेल कहते हैं. वाई को सेमी वॉवेल कहते हैं. यह वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों का कार्य करता है. वाई हमारा जो लेटर है वह सेमी वॉवेल होता है और यह वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों का कार्य करता है. चलिए देखते हैं कैसे. तो यहाँ देखिए लिखा गया है कि वॉवेल का कार्य. तो वॉवेल का कार्य कैसे करता है, देखिए ये लिखा है. आप देखिए यहाँ पर भी ये वाई है, ये वाई है और ये जो वाई है ये वॉवेल का कार्य कर रहा है. देखिए यहाँ पे लिखा है CITY, यानी इसको हम पढ़ते हैं सिटी. यानी ये जो वाई है वो ई का काम कर रहा है. यहाँ देखिए इसको पढ़ते हैं बेबी. तो ये जो वाई है
ये ई का काम कर रहा है यानी बेबी, तो इसका मतलब है ये वाई यहाँ पे काम कर रहा है वॉवेल का। ठीक है। अच्छा, क्यों इसको कैसे समझेंगे कि कहाँ पर ये वॉवेल का कार्य करेगा, कहाँ पर हम ये जो है कॉन्सोनेंट का कार्य करेगा। तो समझ लीजिए कि वाई से पहले जब कोई कॉन्सोनेंट लिखा हो, वाई के पहले जब कोई कॉन्सोनेंट लिखा हो तो वाई को हम वॉवेल पढ़ते हैं। वाई के पहले जब कॉन्सोनेंट लिखा हो तो वाई को वॉवेल पढ़ते हैं। ठीक है। अगला आ जाइए, कॉन्सोनेंट का कार्य कहाँ कर रहा है, जैसे आप देखिए यहाँ लिखा है बी ओ वाई, बॉय, बॉय मीन्स होता है लड़का, और टी ओ वाई, टॉय मीन्स होता है खिलौना। ठीक है। तो अभी देखिए कि वाई से पहले यहाँ पर ओ है, ओ हमारा वॉवेल होता है, वाई से पहले ओ है और वो हमारा वॉवेल होता है। यानी कि अगर वाई से पहले कोई वॉवेल लगा हुआ है तो फिर वाई को हम क्या पढ़ेंगे भाई, वाई को हम पढ़ेंगे कॉन्सोनेंट। ठीक है। थैंक यू। आज के लिए इतना काफ़ी है। कुछ भी, ये हमारा आज का पहला वीडियो है तो थोड़ा मैं हेजिटेट हूँ, थोड़ा नर्वस हूँ। ठीक है। तो ये थोड़ा सा धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा, तो जो भी गलतियाँ मिलें इग्नोर करें या फिर बताएं हमें कि यहाँ पे ऐसा सुधार करना है, वो मैं प्रयास करूँगा। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।